हाय फ्रेंड्स, तो हमारी इस गाड़ी को 8 साल कंप्लीट होने जा रहे हैं और देखिए 83,616 अप्रॉक्सीमेट 84,000 चलने जा रही है और इसकी सर्विस भी ड्यू हो गई है बिकॉज 10,000 किलोमीटर पहले मैंने इसकी सर्विस कराई थी और इसमें एक्चुअली कुछ प्रॉब्लम्स भी आ गई हैं। जैसे कि आप देखिए, छोटी सी प्रॉब्लम है कि वाइपर में पानी नहीं आ रहा है, वाइपर में बिल्कुल भी पानी नहीं आ रहा है। दूसरा, इसमें पीछे वाला जो डोर है, पीछे वाले डोर का ये ग्लास नीचे नहीं हो रहा है, वो वाला स्विच भी गड़बड़ हो रखा है। तो आज हम चल रहे हैं इस गाड़ी की सर्विस कराने। आज हम इसे सर्विस कराएंगे और फिर इसकी परफॉर्मेंस देखते हैं कैसी हो।